इधर का पूरे जलमग्न है इस मोहल्ले में। ये देखिए जयसवाल जनरल स्टोर। इधर दुकान दिखा। हाँ अब इधर भी दिखा ना। हाँ तुम मत छुआ मुझे इनको छोड़ दो तो बस। ये है खरिया बस्ती। इधर दिखा दो। फिर टकरा टकरा मत देंगे। अभी नहीं पता शर्ट क्या चल रहा है। भाई घर को भी दिखा दो। घर में लगा इलाका गुब्बा इलाका। आश्रम की ओर हम लोग लकड़ी है रे। लेटरिंग है। राम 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 बाप। अभिनीत अभी तेरा तो वहीं तक गया। कहाँ हो गया तेरा? यहाँ ना तो बाप रे बाप। हाँ आप पहचाना। कैसे मत करो। अरे जाएगा कहीं भी जाएगा यहाँ लेकर आएगा आदमी को। पानी वहाँ से अपना आरो वाला पानी जो है पानी का फोटो पानी देखो कितना पानी नीचे नीचे बैठ चलो आगे चलो। बोलो सर रुकने बोलो ना। अरे तुम आगे क्यों भाग रहा है? रे रुको। रुको रुको रुको। खोलेगा पानी घुस जाएगा ना। रंजीत गंज आ रहा है रे भी हटो ना आगे साल तो क्या देखना। नीरज का स्कूल। नीरज का स्कूल। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ बहुत सारा इलाका बाढ़ से ग्रस्त है। ये बाबू बहुत रेत है रे। ये हाँ रेत है। इधर से प्रमाण काफी है।